आज जंगल के दिल में एक अजीब खामोशी फैली थी, क्योंकि जादुई नीली नदी की चमक पहली बार बुझने लगी थी। घने रहस्यमय और नमी से भरे जंगल में, जहां सुबह की सफ़ेद धुंध पेड़ों के बीच तैरती थी और पक्षियों की आवाज़ें हवा के साथ मधुर संगीत बनाती थीं, वहां एक अनोखी मखलूक रहती थी, जिसे पूरा जंगल सिर्फ व्हाइट कैट के नाम से जानता था। लेकिन उस दिन जंगल की हवा में एक डर, एक बेचैनी साफ महसूस हो रही थी, क्योंकि वो जादुई नदी, जिसकी नीली रोशनी पूरे जंगल को जीवन देती थी, आज मद्धम पड़ने लगी थी। जब व्हाइट कैट नदी के किनारे पहुंची तो उसने देखा कि पानी की नीली चमक बहुत कम हो चुकी है, और अचानक पानी से एक बेहद हल्की, टूटती हुई आवाज़ उभरी। व्हाइट कैट, मेरी रोशनी कम हो रही है, मेरा नीला क्रिस्टल बुझ रहा है। अगर इसका जादू खत्म हो गया तो मैं भी रुक जाऊंगी, एंड मेरे रुकते ही जंगल की सारी जिंदगियां बुझ जाएंगी। ये सुनते ही व्हाइट कैट की आंखों में डर और हिम्मत दोनों जाग उठे। बिना देर किए उसने नदी के बहाव की दिशा पकड़ी और उस हिस्से की ओर बढ़ने लगी जहां जंगल घना, अंधेरा और खामोश होता जाता था। कुछ दूर आगे उसे एक छिपा हुआ रास्ता मिला, जो काई और बड़े पत्थरों से ढका था। रास्ते से एक बेहद हल्की नीली चमक निकल रही थी, जैसे खुद क्रिस्टल उसे पुकार रहा हो। व्हाइट कैट उस तंग रास्ते से अंदर गई। लंबे सफर के बाद वो एक पुरानी पत्थर की सुरंग तक पहुंची, जिसके अंत में एक प्राचीन पेड़ था, पूरी तरह पत्थर में बदल चुका, लेकिन उसकी जड़ों के बीच एक धुंधला सा नीला क्रिस्टल टिमटिमा रहा था। जैसे ही व्हाइट कैट उसके पास पहुंची, सुरंग जोरों से हिलने लगी, ऊपर से पत्थर गिरने लगे। व्हाइट कैट ने बिना सोचे छलांग लगाई, क्रिस्टल को अपने जबड़ों में पकड़ा और पूरी ताकत से भागती हुई सुरंग से बाहर निकलने लगी। पीछे सुरंग टूट रही थी, धूल उड़ रही थी और धरती कांप रही थी, लेकिन वो रुकी नहीं। बाहर निकलते ही वो बिजली की तेजी से नदी के उस स्थान की ओर भागी जहां कभी जादुई नीली किरण आकाश छूती थी, लेकिन अब सिर्फ अंधेरा था। वो पानी के बीच पहुंची और क्रिस्टल को धीरे से नदी में छोड़ दिया। एक पल के लिए जंगल में मौत जैसी खामोशी छा गई। फिर अचानक एक तेज नीली रोशनी फूटी, जैसे आसमान में कोई तारा फटा हो। रोशनी पूरे जंगल में फैल गई, पेड़ों की पत्तियां चमक उठीं, पक्षी खुशी में उड़ने लगे, जानवरों ने राहत की आवाजें निकाली और नदी फिर से जिंदा हो उठी, पहले से कहीं ज्यादा उज्जवल, ज्यादा शक्तिशाली। नदी ने नर्म कृतज्ञ आवाज में कहा, व्हाइट कैट, तुमने मुझे ही नहीं, इस पूरे जंगल को बचा लिया। आज से तुम हमारी रोशनी की रक्षक हो।